राजुति उत्तर पश्चिम दिगरु क्रमागत भाव में ठंडा और शुष्क पवन प्रवाहित हो राज्य में ठंडा धीरे धीरे वृद्धि पाउछि। अनेक स्थान में वर्तमान शीत लहरी देखा मिली। खोर्धा जिले में शीत लहरी बेस अनुभूत होसंता 15 तारिख जाए एभली स्थिति लगी रहा नहीं पूर्वानुमान कर। आज राज्यर विभिन्न स्थानर तापमात्रा सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड कर देखिले आमे बुझी पारुचे कि विभिन्न जगार शीतर प्रभाव वर्तमान बढ़िबारे लागिछि। कलाहांडी जिलार थुआमूल रामपुर में आज राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 6.3 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। झारसुगुड़ा 7.4 डिग्री, राउरकेला रे सर्वनिम्न तापमात्रा थिला 7.6 डिग्री सेल्सियस। अन्यपटे केन्दुझर में पारद 10.2 डिग्री थिबा बेले संबलपुर में 12 डिग्री एवं भुवनेश्वर में सर्वनिम्न तापमात्रा 12.1 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। बालेश्वर में 13.7, चांदबाली में सर्वनिम्न तापमात्रा 14.5, गोपालपुर में 15 डिग्री और पुरी में सर्वनिम्न तापमात्रा 16.8 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर। वर्तमान डिसेम्बर मास आरंभ और प्रथम सप्ताह पर द्वितीय सप्ताह प्रवेश करिछि। साधारणतः ए समय राज्य में शीत लहरी बढ़ी थाए और लोके ठंडा अनुभव करिथांते एवं वर्तमान से प्रक्रिया बा से धारा आरंभ हो सारिलानी। तबे पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कौन सबू पूर्वानुमान रही से संक्रांत में सूचना पाई निरुपमा बेहेरा आम प्रतिनिधि आम सहित रोचंती। निरुपमा शीत नहीं कौन सबू सूचना रही पूर्वानुमान कौन रही? देखो विभु आम चलित वर्ष जदि कह नवेम्बर मसरू भल शीत अनुभव कर अर्थात राज्यवासी नवेम्बर मसरू प्रबल शीत को अनुभव कर सारी। नवेम्बर मसरे प्राय आम जब देखि 7 दिन धरी शीत लहरी देखा मिलता और परवर्ती समय आम बंगोपसागर में गोटे पर गोटे सिस्टम को नहीं शीतर प्रकोप सामान्य कमी किंतु आम जब देखा डिसेम्बर मास आरंभ ही प्रबल शीत अनुभूत होगा अनेक स्थान में शीत लहरी देखा वर्तमान ठार आरंभ होती। सबुठ बड़ कथा हूँ उपकूल ओडिशार भुवनेश्वर खोर्धा जिले में शीत लहरी अनुभूत होती। जदि कहवा भुवनेश्वर में गत राति 12 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड करा बेले शीत लहरी अनुभूत होती। जहाँ वर्तमान पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना उत्तर पश्चिम दिगरु क्रमागत भाव में शुष्क और ठंडा पवन प्रवेश करुवा कारण राज्य को शीत लहरी प्रवेश करुछि एवं यह आसंता 15 तारिख पर्यंत बलवत्तर रहिबो। अर्थात शीत आहुरी वृद्धि पाइब, तापमात्रा ह्रास पाइब एवं शीत लहरी मध्य अनेक स्थान में अनुभूत हेबा नै पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क करा जायछि। तेणु जदि कहि परिबा जे डिसेम्बर एवं जानुआरी यही 2 मास राज्य में साधारणतः शीत अनुभूत होता बेले चलित वर्ष प्रबल शीत सांग को शीत लहरी बा कोल्ड वेव्र स्थिति जारी रहिबो बा बलवत्तर रहिबो बोली आगुआ आकलन करिसेंती पाणीपाग विशेषज्ञ माने। निरुपमा पूर्व वर्ष मानक सहित जदि तुलना करिबा ताहेले डिसेम्बर प्रथम द्वितीय सप्ताह रे वर्तमान जो शीत होउची याकू स्वाभाविक कुहा जाई पारे? निश्चित निश्चित देखो राज्य में जदि आमे कहिबा साधारणतः शीत डिसेम्बर और जानुआरी मासरे सर्वाधिक अनुभूत होता है किंतु चलित थर नवेम्बर मासरू आम भल शीत अनुभूत करें जितेबाला डिसेम्बर और जानुआरी रे मध्य प्रबल शीत सांग को शीत लहरी अधिक देखा मिलिबो बोली जहाँ आकलन एबेठारु करा जायछि एवं यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया बोली कहि परिबा। साधारणतः शीत दिन में उत्तरा पवन राज्य को प्रवेश करे जितेबाला उत्तरा पवन सहित शुष्क पवन बा शुष्क वायु राज्य को प्रवेश करिथाय ताहा शीत लहरी करैबारे सहायक होइथाय एवं रातिर तापमात्रा को ह्रास करिबारे सहायक हुए। तेणु शीत अनुभूत होगा कौन अस्वाभाविक प्रक्रिया हुए किंतु चलित वर्ष शीतर मात्रा सामान्य अधिक रहिबो सांग को कोल्ड वेव्र स्थिति अधिक रहिबो बोली कहा जायछि। तेणु विशेषकर पहाड़ी अंचल कथा कहबा आभ्यंतरीण जिला गुड़िक कथा कहबा सेति तापमात्रा अनेक ह्रास पाइबा जोगु किछटा प्रिकॉशन आमे जदि कहबा नबार आवश्यकता रही से पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क करा जायछि। बहुत बहुत धन्यवाद निरुपमा। सेपटे कंधमाल रे हाड़भंगा शीत साधारण जनजीवन अस्तव्यस्त पारद तलमुहा हेबा सहित जाड़े थरुछि कंधमाल। प्रबल ठंडा सांगकु जाड़ स्थानीय अंचलवासी जीवन जीविका उपरे प्रभाव पकाइछि। दिनर तापमात्रा स्वाभाविक रहुथिबा बेले संज नईले पारद खसिबा सहित ठंडार राजुति आरंभ हेउछि। जेते राति बढ़ुछि सेते ठंडार प्रकोप बढ़िबा सहित जाड़े थरुछि सारा अंचल। फुलबाणी में सर्वनिम्न 7.2 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड करा जायथिबा बेले दारिंगबाड़ी में 7.5 एवं जी उदयगिरी में सर्वनिम्न तापमात्रा 4.3 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड करा जायछि। लोके विभिन्न स्थान में नियार सहारा नेउथिबा देखिबा पई मिलिछि। खसुची पारद
बढ़ुची शीत कंधमाल जिले में एवं जाड़ शीत अनुभूत होची स्थाने स्थाने लोके निआर सहारा नौकरी आम सहित अच्छा फुलवाणी पाणीपाग विभाग पर्यवेक्षक किभली रही थंडा एवं तापमात्रा केमिति रोची आगामी दिन में केमिति रहिबो तांको सहित आलोचना करवा कौन कहबा आज्ञा वर्तमान क्रमागत भाव देखा मिलूँ 2 डिग्री लेखा तापमात्रा कमुची केमिति रोची थंडार केमिति रोची आगामी दिन केमिति रहिबो ଏବେ ମଝିରେ ରିସେଣ୍ଟଲି ପାଗ ମେଘ ଅଛି ବୋଲି ଲଘୁଚାପ ଅଛି ବୋଲି କୋକୋ ଆସିଥିଲା ତ ସେଇ ସମୟରେ ଥଣ୍ଡାଟା ବିଶେଷ ନଥିଲା ବଟ୍ ଯେତେବେଳେ ପାଗ ଶୁଖିଲା ହେବା ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଏବେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁସଲି 2-3 ଦିନ ହେଲା 2 ଡିଗ୍ରୀ 3 ଡିଗ୍ରୀ ଲାଗେ କମି କମି ଚାଲିଛି ଆଉ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁସଲି ପୁରା 3-4 ଦିନ ହେଲା ଚାଲିଛି ତ ଏଇଭଳି ଯଦି ପାଗ ଶୁଖିଲା ରହିବ ତ ଥଣ୍ଡାଟା ଏଇଭଳି କମିବ ଥଣ୍ଡାଟା ବଢ଼ିବ टेम्परेचर मध्य कमी बोली आशा करा कुहुड़ीर केमती रोचे विजिबिलिटी केमती रोचे सकाळ कुहुड़ीर विजिबिलिटी केमती रोचे कुहुड़ीर विजिबिलिटी मध्य डेंसिटी भी हाई अच्छी आ वार्निंग भी अच्छी कंधमाल को कुहुड़ीर विजिबिलिटी बहुत बढ़िया डेंसिटी बढ़िया कुहुड़ी बर्तमान कुहुड़ीर विजिबिलिटी 100 ରୁ 150 मीटर भीतर रोचे बर्तमान 100 पाखा मीटर बर्तमान अच्छी अच्छा कुहुड़ी जो रोचे गाड़ी मोटर जावाई सेमती किसी सचेतन करा जाउछि कि माने निजे केमती सतर्क जीवे कौन सचेतन किसी करा जाउछि हाँ कुहुड़ी थंडा विशेष करी आम कंधमाल तो बहुत ठंडा थाए कुहुड़ी थाए से आम विभिन्न डिपार्टमेंट लाइन डिपार्टमेंट आम सब कह जाऊँगी से सब कनसीयस कर आरटीओ वीडियो सार एम सब जगह कनसर्न कर कुहुड़ी फुहुड़ी केमी कौन ता व्यवस्था करेंगे अच्छा स्नोफॉल कथा जो कह जाउछि जो ठंडा कमिले जो स्नोफ्लो होउछि पहाड़ी अंचल रे केमती आगामी दिन में सेमती किसी हेबार सूचना मिलूँ कि जो ठंडा जो भाया रही बर्तमान 2 डिग्री लेखा क्रमागत भाव कमुची जाड़ शीत भी अनुभूत होउछि कौन कहूँ हाँ 2 डिग्री 3 डिग्री कमुची तो वार्निंग भी अच्छे कंधमाल को बर्तमान कंटिन्यूसली कम डिग्री कमी 2 ରୁ 3 डिग्री कमी आईएमडी मध्य सूचना आसी तो कुहुड़ी जो तुम कौच स्नोफॉल बोली से स्नोफॉल किसी ना ये जगह मेन है कुहुड़ी डेंसिटी हाई रहीगले सी सकाल सकाल से बर्फ भाया आमको लगे से आमर कहते से स्नोफॉल आम कहते बट जब ये पाग ठंडा रही टेम्परेचर बढ़ो ताले निश्चय बढ़ो बोली आशा करा निश्चित भाव आप सीधा सड़क प्रतिक्रिया शुणुले बर्तमान कंधमाल जिले जो जाड़ शीत अनुभूत होची क्रमागत भाव तापमात्रा कमिया लगे आगामी दिन में जदि पाग शुखला रहे निश्चित भाव आगामी दिन में तापमात्रा आहरी कमिब एवं शीतर मात्रा बढ़ो कंधमाल जिलूर प्रशांत कुमार जेना न्यूज 18 इंडिया प्रबल थंडारे धान को खड़ारे जगी राति काटुछंती चाषी मंडी खोली पारि नथिबारु चाषी बिकी पारुनी धान कलाहांडी जिले में राति पारद 10 डिग्री तलक खसी जाउछि आउ से हाड़भंगा शीतरे राति तमाम खड़ारे बहु कष्टरे जगुछंती चाषी खड़ारे निया जाली पुई हेबा सहित रोषेई करुछंती चाषी आउ सेपटे केबे खोलिबो मंडी ताकु नै चिंतारे अछंती चाषी कलाहांडी जिले में वर्तमान हाड़भंगा शीत आउ एई शीत मध्यरे पेशी होउची चाषी जेहेतु जने चाषी तार खरीफ धान अमल कर सारी किंतु मंडी वर्तमान सुधा खोली पारि नाही सेतिपई मंडी रे बिक्री करने को चाषी असमर्थ हो पड़ी यही परिस्थिति रे जदि कहबा कि चाषी वर्तमान निज खड़ार आसिकी से शोची राति तमाम उजागर रोची ता धान को से केमती बंचई पारिबो से उपरे तार प्रयास जारी रखी तो आमे आसी पहुंचीचु गोटे खड़ारे देखि पार्थुबे चित्र एटा गोटे से चित्र कि देखंतु चाषी माने जेहेतु तांकर धान अमल कर सारी आउ एटा हूँ खरीफ धान अमल समय आ जदि कहवा कि कलाहांडी जिले में पाखापाखि 60% ऊर्ध वर्तमान धान अमल हो सारी यही परिस्थिति रे जेहेतु मंडी मध्य खोलु नाही याकु नै चाषींकर तो चिंता बढ़ी किंतु जेहेतु कलाहांडी जिले में वर्तमान हाड़भंगा शीत रही आउ ये शीतरे राति तमाम चाषी माने तांकर खड़ारे आसिकी रहउचंती आमे पहुंचीचु ग्राउंड जीरो रे पहुंचीचु गोटे खड़ारे पहुंचीचु तबे सीधा सड़क किछि प्रतिक्रिया नेबा दादी काहे ना तोर ना बोलिए आज्ञा अच्छा एक ठंडा केनता होचे बेसी ठंडा करछे आज्ञा दान दान लगे जागलु আছে अच्छा काहे दिन लगी रे केन काहे दिन लगी जोगी चस रात जाको राति जागो बोले आज्ञा मुंडी तो नै बसवार तार लग जागलु मंडी नै खोलवार ना खोलवार केते दिन हला जोगी चो एला बे आज्ञा कोड़े दिन फेरा कोड़े दिन काटी करे इले सुकाई लागलु कोलाते कोड़े दिन हला मंडी रे बिक्री नै ना बिक्री नै ना मुंडी बहले तो बिकबो मुंडी तो ना बिकबो काय से बार
ଥଣ୍ଡା କେନ୍ତା ହଉଛେ ଥଣ୍ଡା କାକର ମୁଣ୍ଡ ସମାନ କୁଟ କୁଟାଇ ଯିବ କାକର ତରତରି ଯିବ ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ହଁ ଜାର ବେଶୀ ପଡବ 3ଟା ରାତି ହେଲେ ମାତ୍ର ଧାନ କେ ଜଗବା ପଡୁଛି ହଁ ଧାନ କେ ଯାକେ ପଡବନି କି ଆଜ୍ଞା ମଣ୍ଡି ଖୋଲିଲେ ଏକା ବିକିବ ହଁ ମୁଣ୍ଡି କଲେ ଆକେ ବିକବ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର କେତେ କଷ୍ଟ ହଉଛି ଯେହେତୁ ପୁରା ଥଣ୍ଡାରେ ରହୁଛନ୍ତି ଆଜ୍ଞା ଆପଣଙ୍କ ନାଁ କାହିଁ ନା ଆନନ୍ଦ ନାୟକ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ଥଣ୍ଡା କେନ୍ତା ହଉଛେ ଥଣ୍ଡା ଜବର ହଉଛି ଆଜ୍ଞା ପୁରା ଜରି ନୁନ ଥପ ଥପ ଥିପୁଛି ଆଜ୍ଞା ତଳେ ଗାଗରେ ଆଚ୍ଛା ଖଳାରେ ଯେନ୍ ଶୋଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା କେତେ ଦିନ ହେଲା ଶୋଉଛନ୍ 15 ଦିନ ହେଇଗଲା ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା 15 ଦିନ ଆଚ୍ଛା ଧାନ ପଡିଛି ଆମେ ଦେଖୁଥିଲୁ ଧାନ ବିକ୍ରି नहीं ହେବାର ବିକ୍ରି नहीं हबार आज्ञा मंडी तो नहीं खोलबार ना ହଁ मंडी खोलले तो बिकतो आज्ञा ଆଚ୍ଛା ଖୋଲା ନା ବୋଲଥିଲେ ଯେ खोलना ना बोली कहछन आज्ञा हम मंडी रे धान बिकले तो मंडी खोलला बोलमु ତ ରାତିରେ ଏଇଟା ଧାନ କେ ଜଗୁଛ हां जगुछ आज्ञा ଆଚ୍ଛା ମଝି ମଝି ଫେର ଦେଖି ଯାସ ଡର ଭୟ ଥିସି ଚୋର ର हां चोर रो डर भय अथिसी हाँ। बेले भी बेसी ठंडा आले घर के पले जेसु आज्ञा ରହିନି ଛାଡି ଦି କରି हां छाड़ दी करी केते ठंडा रो सही पारमु ଧାन କେତେ ଦିନ ହେଲା କାଟି ସାରଲ ନା କେତେ ପ୍ରତିଶତ କାଟି ସାରଲେ ନା ଆଜ୍ଞା ଧାନ ଚାଷୀ ମାନେ धान 60 70 पते भी सरला ना आज्ञा ସରିଗଲ ନା हां ଆଚ୍ଛା ଆଜି ଯାଏ ମଣ୍ଡି नहीं ଖୋଲବାର नहीं खोलबा सरकारी अधिकारी मानके कि मंडी अधिकारी मानके किछि पचरैथिले मंडी कातिले नहीं खोलबार बोली करी पचराली भी तो खोलबा बोलछन आज्ञा खाली हमके छोट लोग के आरी खोलबा बाबू बोलछन तो खोलले तो हम करमु बहुत कष्ट होतुबा बहुत कष्ट आज्ञा एटा चाषीर कष्ट सही नहीं हबार जेहेतु मंडी खोलिले तांकर धान बिक्री करि पारंते किंतु 29 तारिख रु मंडी कागज पत्र रे खोली सारिची किंतु वर्तमान सुधा भी कलाहांडी जिल्ला रे मंडी खोली पारी नाही सेथिपई चाषी मानकू राति तमाम एमती थंडारे हाड़ भंगा थंडा जदि कहबा कि पाखापाखि 10 डिग्री रु कम रही पारद यहीपरि स्थले जदि कहबा कि चाषी माने केमती तांकर कष्ट रे राति काटुचंती तो आमे भी निवेदन करिवु सरकार को केमती चाषी मानकर कष्ट बुझिबे आ तुरंत मंडी जदि खोलंता ताहले